आज हम बनाएंगे अदरक की ऐसी डिश जो खांसी में बहुत ही फ़ायदा करती है। इसके लिए हमने 200 ग्राम अदरक लिए, कद्दूकस करेंगे उसे। कद्दूकस कर लिया है। अभी घी गरम करेंगे कढ़ाई में, इसमें अदरक डालेंगे, अच्छे से मिलाएंगे, ये हल्की सॉफ्ट हो जाए। ये हमारी सॉफ्ट हो गई है। इसमें चीनी मिलाएंगे, चीनी मिला ली है। ये हमारी चीनी अच्छे से पक गई है इसमें। और थोड़ा सा घी इसमें मिलाएंगे। हमने थोड़ा सा घी मिला लिया है इसमें। ये हमारी स्वीट डिश बनकर तैयार है। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।